মিকা ভবিষ্যবক্তাকে পুস্তক অধ্যায় পাঁচ মিকা ভবিষ্যবক্তাকে পুস্তক অধ্যায় পাঁচ আব হে বহুত দলো কি স্বামিনী দল বাঁধ বাঁধ কর ইকট্টি হো ক্যোঁকি উসনে হম লোগো কো ঘের লিয়া হ্যায় বে ইসরায়েল কে ন্যায়ী কে গাল পর সোটা মারেঙ্গে হে বেথলেহেম এফরাতা যদি তু এসা ছোটা হ্যায় কি ইহুদা কে হাজারো মে গিনা নেহি জাতা তো ভি তুজমে সে মেরে লিয়ে এক পুরুষ নিকলেগা জো ইসরায়েলিয়ো মে প্রভুতা করনে ওয়ালা হোগা অর উসকা নিকলনা প্রাচীন কাল সে বরন অনাদি কাল সে হোতা আয়া হ্যায় ইস কারণ ওহ উনকো উস সময় তক ত্যাগে রহেগা জব তক জচ্চা উৎপন্ন না কর তব ইসরায়েলিয়ো কে পাস উসকে বচে হুয়ে ভাই লৌটকর উনসে মিল জায়েঙ্গে ওর ওহ খড়া হোকর ইহোয়া কি দি হুই শক্তি সে ওর আপনে পরমেশ্বর ইহোয়া কে নাম কে প্রতাপ সে উনকি চরওয়াহি করেগা ওর ওয়ে বৈঠে রহেঙ্গে ক্যোঁকি আব ওহ পৃথ্বী কি ছোর তক মহান ঠহরেগা ওর ওহ শান্তি কা মূল হোগা জব অশ্বরী হমারে দেশ পর চড়াই করে और हमारे राजभवनों में पाव धरे तब हम उनके विरुद्ध सात चरवाहे बरन आठ प्रधान मनुष्य खड़े करेंगे और वे अश्शूर के देश को बरन पैठाव के स्थानों तक निम्रोद के देश को तलवार चलाकर मार लेंगे और जब अश्शूरी लोग हमारे देश में आए और उसके सिवाने के भीतर पाव धरे तब वही पुरुष हमको उनसे बचाएगा और याकूब के बचे हुए लोग बहुत राज्यों के बीच ऐसा काम करेंगे जैसा यहोवा की ओर से पड़ने वाली ओस और घास पर की वर्षा जो किसी के लिए नहीं ठहरती और मनुष्यों की बाट नहीं जोहती और याकूब के बचे हुए लोग जातियों में और देश देश के लोगों के बीच ऐसे होंगे जैसे वन पशुओं में सिंह व भेड़ बकरियों के झुंडों में जवान सिंह होता है कि यदि वह उनके बीच में से जाए तो लताड़ता और फाड़ता जाएगा और कोई बचा न सकेगा तेरा हाथ तेरे द्रोहियों पर पड़े और तेरे सब शत्रु नाश हो जाए यहोवा की यह वाणी है कि उस समय मैं तेरे घोड़ों को तेरे बीच में से नाश करूंगा और तेरे रथों का विनाश करूंगा और मैं तेरे देश के नगरों को भी नाश करूंगा और तेरे किलों को ढा दूंगा और मैं तेरे तंत्र मंत्र नाश करूंगा और तुझमें टोना के आगे को न रखेंगे और मैं तेरी खुदी हुई मूर्तें और तेरी लाठें तेरे बीच में से नाश करूंगा और तू आगे को अपने हाथ की बनाई हुई वस्तुओं को दंडवत न करेगा और मैं तेरी अशेरा नाम मूर्तों को भी भूमि में से उखाड़ डालूंगा और तेरे नगरों को विनाश करूंगा और मैं अन्य जातियों से जो मेरा कहा नहीं मानती क्रोध और जलजलाहट के साथ पलटा लूंगा।